एवरीवन, क्या हाल चाल, कैसे हो सारे यार। आज है 19 नवंबर और हम अपने RS को लेके जा रहे हैं इसकी सर्विसिंग कराने। प्रीवियस ब्लॉग में आप लोगों ने देखा होगा कि इसके इंजन से आवाज़ आ रही थी, वो ठीक करा लिया था। आवाज़ के साथ साथ जो मोबिल था, इंजन ऑयल, वो लीक हो रहा था। तो अभी मोबिल तो जो लीक हो रहा था उसको हमने ठीक कराया था, दिखाया था एक छोटी दुकान पे, बट ठीक नहीं हुई थी। आवाज़ अभी भी आ रहा है, तो अभी इसको लेके जाएंगे सर्विस सेंटर। अंकुश भाई हमारे आ चुके हैं, उनके साथ दोनों बाइक को लेके जाएंगे क्योंकि हो सकता है एक बाइक को वहाँ पे रखना पड़े, मे बी RS को आज वहाँ रखना पड़े, क्या होगा पता नहीं, लेट हो सकता है। तो निकलते अभी फटाफट से, चलते सर्विस सेंटर। यहाँ से बिल्कुल मेरे घर के पास में ही है, अंकुश भाई लेके जाएंगे सर्विस सेंटर बजाज का। तो पहले वहाँ पे चल के देखते हैं क्या होने वाला है, सारी चीज़ें दिखाएंगे। होप कि एंजॉय करोगे तुम लोग। सो गाइस पहुंच चुके हैं अब हम सर्विस सेंटर में एंड अभी भैया चेक कर रहे हैं बाइक में क्या क्या इशू है। प्लेट चेंज हुआ भैया 10-15 दिन पहले, और उसके बाद इंजन ऑयल लीक हो रहा था। इंजन ऑयल लीक हो रहा था तो उसको ठीक कराएं इंजन ऑयल। उसके बाद से UB एक्सल बजाज नहीं किया, बाहर से कराएं, उसके बाद से आवाज़ हो रहा है अपने आप। अब वो इंजन ऑयल कम होने गिरने की वजह से हो रहा है, क्या रीज़न है समझ नहीं हो रहा। कल सुबह से शुरू हुआ है आवाज़ भैया। ये आवाज़ कहाँ से आ रहा है? तो गाइस यार भैया अभी चेक कर रहे हैं प्रॉब्लम, हमने इन्हें बता दिया है कि जो इंजन से हमारा आवाज़ आ रहा है। तो देखते हैं भैया, चेक करते हैं, बताते हैं तुम्हें। आवाज़ है आ रहा है। यही आवाज़ था बोल रहा है जो पैकेदार है। जी भैया, खट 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 खट, यही आवाज़ है। जी भैया, खट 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 कर रहा है ना। क्लच प्लेट बदलते हैं। जी भैया, क्लच प्लेट अभी मात्र 1 महीने पहले चेंज हुआ है। बॉडी का दबाव नहीं है, बॉडी का आवाज़ ऐसा नहीं आता है। कुछ हाँ किसी कर रहा है, कुछ फंस रहा है, कुछ टकरा रहा है, क्या हुआ नहीं तो कलच वगैरह खोल देखना पड़ेगा अंदर। एक बार आप चेक कर लीजिए भैया, चेक कर लीजिए भैया। बाइक से भैया बहुत प्यार है, रिस्क नहीं ले सकते। सो गाइज़ यहाँ पे अभी हम आ चुके हैं अजय बजाज में एंड हमारी बाइक चेक हो रही है। तो देखते हैं यार क्या इशू है, अभी भैया चेक करेंगे। एंड अंदर से इतना ज़्यादा बुरा फील हो रहा है ना, बता नहीं सकता यार।
कम हुआ है कम दिख रहा है। इस पर लाइन के पास है, उतना भी कम नहीं है, ये लाइन के नीचे नहीं आना चाहिए। सो गाइस, जो हमारा इंजन ऑयल है वो उस लाइन से नीचे नहीं आना चाहिए। आप भी अपने बाइक्स में चेक कर लिया करो कि क्या आपका इंजन ऑयल जो इंडिकेटर है उसी नीचे तो नहीं आ रहा है। होप गाइस कि कुछ ज़्यादा बड़ा सीरियस इशू ना हो। भैया खोल के देख रहे हैं हमारा इंजन। भैया फिर से दोबारा इंजन हमारा फिर से लीक कर रहा है। लीक तो वैसे नहीं कर रहा है तो इंजन ऑयल कम है, कम है इंजन ऑयल, कंफर्म कम है। देख भाई बहुत कम बहुत है। कम है। भैया खोल के देखते हैं क्या पता चलेगा। आपका नाम क्या है भैया? तो इकबाल भैया। तो गाइस अभी इकबाल भैया इंजन खोल रहे हैं एंड देखते हैं क्या प्रॉब्लम होने वाला उसमें। तो भैया ही बता पाएंगे। क्या लगता है कुछ मेजर इशू तो नहीं होगा? भगवान जाने।